हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मेरे पास एक और बर्ड है, कॉकटेल के अंदर ग्रे कलर में है। ये आप देख सकते हो, ये देख सकते हो उसका ये कितना ऊपर रहता है एवरी टाइम। फुल्ली हैंड टेम्ड है। ये देखिए बिल्कुल बाइट नहीं करता है। छोटा बच्चा भी इसके साथ खेल सकता है। ये देखिए बाइट नहीं करता है बिल्कुल भी, जस्ट निब्बल करता है। अगर मैं दूंगा ना तो भी बाइट नहीं करता है। तो छोटा बच्चा भी अगर आपके घर में तो इसके साथ खेल सकता है। स्टेप अप, स्टेप अप, स्टेप अप, गुड बॉय। फुल्ली हैंड टेम्ड है, ये आप देख सकते हो। सुपर हैंड टेम कॉकटेल। साइज भी उसका बड़ा है, ऐसा नहीं कि छोटा साइज है। यू कैन चेक दिस। ओके, इफ़ एनीवन इंटरेस्टेड तो स्क्रीन के दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। डिलीवरी मुंबई के अंदर अवेलेबल है, कहाँ भी हो, मुंबई नवी मुंबई के अंदर। ओके, थैंक यू।